ठीक है, गहरी सांस लो। ये पैर सीधा रखिए बिल्कुल। सीधा कर, मोड़िए पैर। सीधा। अब अपने हाथ से पकड़िए, जरा इसे पकड़िए, खींचो अपनी तरफ, फोर्स करो, ऐसे ही। फिर करिए, और ज़्यादा ज़्यादा करिए। ठीक, सीधा करिए इसको पूरा। ठीक, अब करवट लो हमारी तरफ। ठीक, इसको पूरा करिए, सीधा करिए, इस तरह करिए। ये दर्द हो रहा है, गहरी सांस लीजिए।